ये वसीम भाई वाटर बॉन्ड है, ये मुकम्मल फुल साइज है। इसमें जो आप दड़ा बोल रहे हैं वो छोटा साइज पत्थर होता है, उसके साथ बिखा का भी मिक्स होता है, वो इतना साइज होता है, वो हम आपको दिखाएगा अभी। एक मिनट सब्र करो। वो इतना साइज होता है वसीम भाई, जो है सामने 5 पत्थर पड़ा हुआ है छोटे छोटे। जो वाटर बॉन्ड है ये वाटर बॉन्ड है। ये एसिड वाला वाटर बॉन्ड है वसीम भाई। ये छोटा साइज है, ये पूनी है। जो दड़ा आप लोग बोल रहे हैं नीचे, वो कमरों के नीचे बेड में नहीं डालता है, ये वो वाला है। वो जो वाटर बॉन्ड है ये रोड में डालता है, खुदाई मुदई में डालता है, ये वो वाला बड़ा साइज है। इसमें खाका भी मिक्स आता है, साफ भी आता है। अभी आपका मर्जी कौन सा पसंद है।